आखिर ऐसा क्या है अमेज़न के जंगल में जहां जाने से सब डरते हैं? चलिए विस्तार से समझते हैं और लास्ट वाली बात जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। ये जंगल दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक जंगल है। ये जंगल इतना बड़ा है कि यूके जैसे 23 देश इसमें समा सकते हैं। 55 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला ये जंगल जितना बड़ा है उतना ही खतरनाक और डरावना भी है, क्योंकि यहाँ पर दुनिया का सबसे खतरनाक सांप ग्रीन एनाकोंडा पाया जाता है। यहाँ पर ऐसे अजीबोगरीब जीव पाए जाते हैं जिनकी आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते। दुनिया के सबसे खतरनाक मेढक इसी जंगल में पाए जाते हैं, जिनकी एक बूंद जहर से 100 लोगों की मौत हो सकती है। अगर आपको मौका मिले इस जंगल में जाने का, तो क्या आप जाओगे? कमेंट करके बताएं और ऐसी ही और नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।